देखिए ये प्यारा सा बगीचा, और यहाँ रहते थे कलम काका। एक दिन हुई जादुई बारिश और झूम उठे आम के ये पेड़, लगने लगे मीठे मीठे आम। कलम काका Here रोज are the शाम को best आम mangoes for तोड़ते, you. बाजार पहुंचाते डॉट, और ऐसे They ही look wonderful. धीरे धीरे Thank you. मेहनत का यह फल बन गया उनकी किस्मत। क्या कहानी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।